गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आपका मेरे चैनल हमारी अपनी कक्षा में स्वागत है। हाउ आर यू? आई होप यू ऑल आर फिट एंड फाइन। प्यारे बच्चों, आज हम करेंगे फोनिक साउंड ऑफ लेटर एफ। दिस इज कैपिटल लेटर एफ एंड दिस इज स्मॉल लेटर एफ। ये है बड़ी ABCD का लेटर एफ और ये है स्मॉल ABCD छोटी ABCD का एफ। सबसे पहले हम F लिखना सीखेंगे, उसके ऊपर जो डॉटेड हैं ट्रेस करना सीखेंगे, कैपिटल F और स्मॉल f। उसके बाद उसके कौन सी फोनिक साउंड है वो सीखेंगे। तो चलो शुरू करते हैं। स्टैंडिंग लाइन, खड़ी रेखा, एंड देन स्लीपिंग एंड स्लीपिंग लाइन, लेटी हुई रेखा। F फ आपको मेरे साथ साथ बोलना है। F फ F फ F फ। अब हमें इसमें क्या करना है, पहले लगानी है स्टैंडिंग लाइन, ओके, फिर छोटा सा कर, फिर थोड़ा सा बड़ा कर और बीच में हम लगा देंगे लाइन। ये है स्मॉल लेटर F फ। ऐसे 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 एंड देन ऐसे F फ। आपको अभी आप छोटे हो तो आपको क्या करना है, पहले स्टैंडिंग लाइन लगाएंगे, फिर ऐसे करेंगे, फिर ऐसे कर देंगे, ओके। F फ F फ, ओके। फोनिक साउंड क्या होगी, फ फ फ फ। फ्लावर फ फ्लावर फ। F for flower फ। फ्लैग फ्लैग फ फ्लैग फ। F for flag फ। F for fan फ fan फ fan फ। fish फ fish फ। F for fish फ F फ। fire फ fire फ F for fire फ। four फ four फ F for four फ। five फ five फ F for five फ F फ। F for fruits फ F फ fruits फ fruits फ। F for fork फ फ F फ फ fork F for fork फ। F for feather फ F फ feather फ feather फ feather फ। आई होप आप लोगों को F लेटर की फोनिक साउंड समझ आई होगी। इससे पहले मैंने लेटर A B C D E की फोनिक साउंड वीडियो आप लोगों के पास भेजी थी। आई होप आप लोगों को वो भी समझ आई होगी। अगर आपने मेरी वो वाली वीडियो नहीं देखी है तो आप मेरे चैनल पर जाकर मेरी वो सारी वीडियोस देख सकते हैं। प्यारे बच्चों, आज हम करेंगे एक छोटी सी एक्टिविटी, जिसके लिए मैंने लिया है A4 साइज का प्लेन पेपर। मैंने ये प्लेन पेपर इसलिए लिया है क्योंकि प्लेन पेपर सबके घर में इजीली अवेलेबल होता है, आसानी से मिल जाता है। आप इसकी जगह कोई दूसरा पेपर भी ले सकते हैं, कोई कलरफुल पेपर ले सकते हैं A4 साइज का अगर आपके घर पे है। अगर नहीं है तो आप किसी भी
बुक शॉप से ले सकते हैं। अगर आप अपनी एक्टिविटी और ज़्यादा क्रिएटिव बनाना चाहते हैं तो मैंने वाइट पेपर इसलिए लिया क्योंकि वो इजीली घर पे मिल जाता है। तो अभी हम क्या करेंगे, इसको फोल्ड करना शुरू करते हैं। आप इस साइड से भी फोल्ड कर सकते हैं, लेकिन वो चीज़ हमारी छोटी पड़ेगी, इस वजह से मैंने यहाँ पर इसको इस टाइप से फोल्ड करना शुरू किया है। ऐसे फोल्ड करेंगे। ऐसे पेपर को मोड़ने के लिए अपने पेरेंट्स की हेल्प ले सकते हैं। अब हम यहाँ पर स्टिक्स लगाएंगे, फेविस्टिक लगाएंगे। आप फेविकोल लगा सकते हैं या आपके घर पे जो भी फेविस्टिक अवेलेबल है वो सब यूज़ कर सकते हैं। दोनों साइड लगाएंगे ताकि ये अच्छे से हम जॉइंट कर सकें। हमारा पेन बना है। अब इसको थोड़ा क्रिएटिव बनाते हैं। प्यारे बच्चों, यहाँ पर मैंने एफ से स्टार्ट होने वाले कुछ स्टिकर्स बनाए हैं। ये हैंडमेड है। फ्लावर, फिश, एप्पल, फेदर और एफ का लोगो। यहाँ पर आप कोई भी स्टार्स वगैरह लाकर चिपका सकते हैं, बट मैंने हैंडमेड बनाए हैं क्योंकि ये इजीली बन सकते हैं घर पर और इससे आपकी ड्राइंग में हाथ भी अच्छे से साफ हो जाएगा। आपको ड्राइंग करना बहुत ईजी लगेगा। ओके, तो अब हम क्या करते हैं, इस पेन पर अपने ये जो लोगो है फ्लावर, फेदर एंड फिश को पेस्ट करेंगे। तो चलो शुरू करते हैं। प्यारे बच्चों, यहाँ पर मैंने अपने स्टिकर्स चिपका दिए हैं। आई होप आप लोगों को ये पसंद आया होगा और आप ऐसे करके हवा भी कर सकते हैं, है ना। ऐसे ही आप अपने फोनिक साउंड्स ABCD E के कोई भी एक्टिविटी बना सकते हैं। अगर आपको एप्पल की एक्टिविटी बनानी है तो एप्पल बनाकर A साउंड से स्टार्ट होने वाले कोई भी पिक्चर्स आप उस पर पेस्ट कर सकते हैं। ओके, तो ये हमारा फ्लावर्स का F है। फ, फ्लावर, फ, फिश, फ, फेदर, फ, फ्लावर, फ। आई होप आप लोगों को ये पसंद आया होगा। मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।